तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले इसी बड्स एयर क्लासिक की। देखूंगा कैसा है ये वाला हेडफोन। एक कोई वायरलेस हेडफोन है नहीं है, एक वायर्ड हेडफोन है। कैसा हेडफोन सब कुछ आपको आगे बताऊंगा वीडियो में। मैंने इस हेडफोन को क्यों लाया, क्योंकि मेरे बहुत सारे ऑडियंस है जिसका हेडफोन के साथ काफ़ी हादसा हो गया होगा, इसलिए मैंने लाया है ये वाला हेडफोन। इनमें से बहुत सारे फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखा, उनका हेडफोन के साथ भी हादसा हुआ, मेरे को पता है। पर क्या हेडफोन मैंने लाया हूँ आप सभी के लिए। अनबॉक्सिंग करके देखूंगा कैसा है बड्स एयर क्लासिक, क्या सब कुछ। मैं तो कल से इसका मतलब टेस्टिंग किया, बहुत ही अच्छा लग रहा है एंड 3D साउंड देता है। तो चलो फटाफट से इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। सो हेलो गाइस, इट्स मी राजदीप। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले इसी बड्स एयर क्लासिक की। चलो फटाफट से अनबॉक्सिंग करते हैं। लेट्स सी क्या है बॉक्स के अंदर। तो फिर मैंने रख दिया बड्स एयर क्लासिक को मेरे टेबल के ऊपर। तो चलो फटाफट से इसको निकालते हैं बॉक्स के अंदर से एंड देखता हूँ कैसा दिखता है बड्स एयर क्लासिक। मैंने तो टेस्ट बहुत किया, पर आप अगर देखना चाहते हो टेस्ट का फुटेज कैसा है तो आप लोग सोचिए, वीडियो के बहुत पहले आप लोग देख लिए हो टेस्ट। मैंने इसको कान में लगा के गाना भी सुन रहा था। बहुत अच्छा हेडफोन है, 3D क्लासिक हेडफोन, मतलब और तारीफ नहीं कर सकती इसका। अब इसको निकालना ही पड़ेगा, पर उसके पहले इसका बॉक्स का डिज़ाइन के बारे में बोल देता हूँ मैं थोड़ा आपको। इधर देख सकते हो Realme Buds क्लासिक लिखा हुआ है। यहाँ पर थोड़ा इस हेडफोन का डिज़ाइन दिया गया है, पर यहाँ पर ब्लैक दिखा रहा है, पर मैंने वाइट लिया है। इधर है Realme लिखा, इधर भी है Realme लिखा, ऊपर में कुछ नहीं है। पीछे इसका थोड़ा डिस्क्रिप्शन दिया है, चाहो तो स्क्रीनशॉट करके पढ़ लेना, नहीं तो मैं आगे भी बताऊँगा आपको वीडियो में। तो ऐसे मतलब बहुत ज़ोर से निकल दिया, वैसे भी तो निकलना पड़ता है। उसके बाद देख सकते हो ये पर है, और ये वाला भी कागज़ आपको हटाना पड़ता है, पर एक कागज़ हटाने का काम मुझसे नहीं होता। हाँ भाई हो गया। तो देख सकते हो ऐसा ही है, और इसके पीछे शायद कुछ डिस्क्रिप्शन होगा। तो चलो डिस्क्रिप्शन को मतलब जो ज्ञान वगैरह उसको निकालने की कोशिश करता हूँ, पर उसके पहले इसको यहाँ से निकालता हूँ मैं। देख सकते हो इसको बड्स एयर क्लासिक को मैंने निकाल लिया। तो अब इधर आपको कुछ डिस्क्रिप्शन शायद मिलेगा, ज्ञान मिलेगा Realme की तरफ से। मतलब बहुत ज्ञान देते हैं हमको, ज्ञान को तो हम लोग नहीं लेते। तो इतना बड़ा ज्ञान, पता नहीं क्या लिखता है इस ज्ञान के अंदर। मतलब उसके पास बहुत पेपर होता है ना, इसलिए ज्ञान भर भर के लिखता है। तो इस ज्ञान की हमें कोई ज़रूरत नहीं है, हमें तो हेडफोन की ज़रूरत है। वाह, एक रबर बैंड मिलते हैं आपको, बहुत ही कीमती चीज़ है ये वाला चीज़। तो बस ऐसा ही है ये वाला हेडफोन। एंड इसका तार जो है ना वो बहुत ही मोटा तार है, देख सकते हो बहुत ही मोटा तार है, इसलिए इसका नाम है बड्स एयर क्लासिक। एंड इतना बड़ा हेडफोन है, आप लोग देख सकते हो। चलो देख लो, इतना बड़ा हेडफोन है, बहुत ही अच्छा हेडफोन है, बहुत ही अच्छा लगा मेरे को। मैंने कल इसको यूज़ किया था, 3D साउंड इसमें से मैं सुन रहा था। देख सकते हो कितना कूल लग रहा है ये वाला हेडफोन। एंड इसका जो डिज़ाइन है आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर स्ट्रिप्स डिज़ाइन है, वो मेरे को बहुत ही कूल लगा, प्रीमियम लग रहा है। और फ़ोन के साइड में ऐसा टाइप का दिखता होता है। फिर ये वाला देख सकते हो, ये वाला वायर कितना अच्छा वायर है, आप लोग देख सकते हो वायर कितना अच्छा वायर है। इधर से आप लोग बातें कर सकते हो। यहाँ पर आपको स्विच भी है, गाना वगैरह चेंज करने के लिए, कॉल वगैरह काटने के लिए, वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए। नीचे के साइड में ये वाला जैक मिलता है, इसको अब लगाना पड़ता है किसी भी स्मार्टफोन के पीछे। तो मैं इसकी पीछे लगा के दिखाता हूँ। ये देखो आसानी से घुस गया इसके पीछे। ऐसे ही कोई भी स्मार्टफोन का पीछे घुस जाएगा, पर Realme का स्मार्टफोन होगा तो बहुत ही अच्छा होगा। और इस साइड में रबर बैंड है, इसको एक साथ करके इसको टाइट देने के लिए वाला रबर बैंड दिया गया है। बस ऐसा ही है कुछ इसका काम। तो चलो अब इसका थोड़ा स्पेसिफिकेशंस मैं आपको बता देता हूँ। सो फ्रेंड्स देख सकते हो मैंने हेडफोन को एकदम मुँह को पकड़ लिया एक साथ। तो इसका 14.2 mm लार्ज ड्राइवर है इसका। इसका डीपर रिचर बेस इसमें है, ये वाला क्वालिटी, मतलब इसका बेस बहुत हाई है। मतलब क्या बोलूँ मैं, बहुत हार्ड जो गाना है ना, तो उसको इसमें सुन रहा था 3D साउंड में, बहुत बेस हाई था। मतलब कान को एकदम हिला दिया, इंसान को नहीं कान को हिला दिया।
और इस यहाँ पर म्यूज़िक वीडियो प्लेबैक कंट्रोल वगैरह सब कुछ है इसके यहाँ पर जो नीचे स्विच है उसके पास। एंड इसका आंसर कॉल, आप लोग कोई भी कॉल आया तो इससे पकड़ सकते हो, काट भी सकते हो। जो इच्छा पकड़ना है पकड़ो, काटना है काट दो, आपका मर्जी। एंड HD माइक्रोफोन है, इसमें HD साउंड भी सपोर्ट लेता है, 3D साउंड भी सपोर्ट लेता है, बस और कुछ इसका स्पेसिफिकेशन नहीं है। एंड अगर आप इसको डिस्काउंट में ख़रीदना चाहते हो, पर डिस्काउंट में ख़रीदने के पहले इसका प्राइस मैं आपको बता देता हूँ। सो फ्रेंड्स, इसका प्राइस है 700 रुपया, मतलब 699 रुपीज़ इसका प्राइस है। इसको आप डिस्काउंट में ख़रीदना चाहते हो तो स्क्रीन में मैंने एक पिक्चर शो किया है, जाके इसी दुकान से आके इसको ख़रीद लो, बहुत डिस्काउंट में आपको मिलेगा। सिर्फ ये वाला हेडफोन नहीं, स्मार्टफोन वगैरह बहुत कुछ ऐसी दुकान में जो आपको डिस्काउंट में मिल जाएगा। कॉन्टैक्ट नंबर इज ऑन स्क्रीन, कॉन्टैक्ट करो, आओ खरीदो, घर में चले जाओ। बस आज के लिए इतने, मुलाकात हुई कल की कोई नया फ्रेश एपिसोड में। आज के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर।